ये पपीता का गाछ हमें बीएनआर ऑफिस से मिली थी और ये देख सकते हैं फल चुका है। तो हम लोग पूरा धूपा में लगाए थे, इसलिए कुछ गाछ ही बचा था। 100 में से यही करीब 10 गाछ बचा होगा। और इधर पानी कम जाने की वजह से ये छोटा रह गया है। और ये देख सकते हैं ये भी फल चुका है, मतलब फूल आ गई है इसमें भी। और एक गाछ वहाँ है और वहाँ भी है और 2 यहाँ भी देख सकते हैं। और 2-4 गाछ वो ओल रोपा है उसके बाद है। बस थैंक यू बीएनआर ऑफिस को। और मेरा नाम संतोष कुमार महतो है।